So good afternoon, everyone. Today, we are going to start with a very colorful topic, indices. It is one of the most important topic which will create the base for the many further solving problems. Indices. How do a layman, ek simple aadmi ko indices kaise samjhana hai? Bahut simple hai. A is multiplied 10 times. A is multiplied 10 times with itself. A is multiplied 10 times with itself. So we write down A into A dot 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 10 times. It becomes A to the power 10. Now 10 is the power and A is the base. This power is indices. This power is indices. To make the calculation relating to power simpler, we need to understand laws of indices. This is known as index. So, how do you write 5 is the index of the base 2? So answer will be 2 to the power 5. 2 to the power 5. 2 to the power 5. So basically, we need to study laws of indices. We are going to study laws of indices. The very first one is A to the power m implies A into A dot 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 m times. A into A dot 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 m times. A to the power 0 is equals to 1. Provided A not equals to 0 and infinity. Provided A not equals to 0, comma, infinity. Isko hum log bol sakte hai, anything raised to the power 0 is unity. Anything raised to the power 0 is unity. So for example, 5 to the power 0 is 1. 2n to the power 0 is 1. Be it be anything, whether a digit or a number or an alphabet, anything raised to the power 0 is equals to 1. Moving ahead with 3, A to the power minus 1 is equals to 1 by A. A to the power minus 1 is equals to 1 by A. And the corollary is A to the power minus M is equals to 1 by A to the power M. A to the power minus M is equals to 1 by A to the power M. So, if x to the power minus 3 is given, we can write it as 1 by x cube. And if 1 by x to the power minus 3 is given, we can write it as x cube. Iska matlab kya hua ki jab power upar se niche shift hota hai ya niche se upar shift hota hai, tab sign change ho jata hai uska. Sign gets changed. So, a power along with base shifted to the denominator or numerator in the same side from
न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर रेस्पेक्टिवली देन साइन ऑफ द पावर देन साइन ऑफ द पावर गेट्स इंटरचेंज्ड then sign of the power gets interchanged. So a power along with the base shifted to the denominator or numerator in the same side from numerator denominator respectively. मतलब numerator से denominator या denominator से numerator, then sign of the power gets interchanged. Next up is very important. If the base is same, then the powers get added. If the base is same, then the powers get added. We can see like this. X square into x cube. Most of the students will write x to the power 6. They tend to multiply the powers, but here is that the reason, the essence is that power, when the base is common, powers gets added, and the reason is very simple. I can prove it. X square means x into x, and x cube means x into x into x. So basically, here x is multiplied 2 times, and here x is multiplied 3 times. So altogether, x is multiplied 5 times. So what do we write when the base is same and multiplication is present in between them? Powers get added. Powers get added. Powers get added. Powers get added. Next up is a to the power m by a to the power n equals to a to the power m minus n. इसका मतलब जब बचपन में देखा होगा 5 to the power 6 दिया हुआ है और नीचे 5 का स्क्वायर दिया हुआ है. हम जब फर्स्ट टाइम किए थे ना, हम 5 का क्यूब लिखे थे. गलत, टोटली गलत. हम क्या करते थे, 6/2 कर देते थे. डिवाइड है ना, बट कॉन्सेप्ट क्या बोलता है कि डिवाइड में होने से पावर्स विल गेट सब्ट्रैक्टेड. तो 6 - 2 इट बिकम्स 5 to the power 4. विद सेम बेस एंड डिविजन इज प्रेजेंट, देन पावर्स गेट सब्ट्रैक्टेड. Then powers get subtracted. Then powers get subtracted. Clear? एक दो एग्जाम्पल ले सकते हैं. एक्स स्क्वायर बाई एक्स रहता है तो एक्स हो जाएगा. 2n का क्यूब है, 2n का हाफ है, तो कोई दिक्कत नहीं है. पावर में 3 - 1/2 लेके 2n to the power 5/2. तो कुछ भी हो, पावर्स विल गेट व्हाट, सब्ट्रैक्टेड. नेक्स्ट नंबर 6, ए टू द पावर एन होल टू द पावर एन इज इक्वल टू ए टू द पावर एम एन. इसका मतलब क्या होता है, मैं समझा दे रहा हूं आपको. इसका मतलब होता है ए टू द पावर एम इज मल्टीप्लाइड विथ इटसेल्फ एन टाइम्स. So m plus n, it becomes like this, m plus m dot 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 n times. So it is becoming a to the power mn. इसका मतलब 5 का क्यूब है, उसका स्क्वायर, तो we can write it as 5 to the power 6. या फिर ऐसा सोचो 5 to the power 8 है, तो इसको हम लिख सकते हैं 5 square whole to the power 4. Both the ways. All the formulas both the ways applicable है. All the formulas both the way applicable है.
a to the power m whole to the power n is equals to a to the power mn. But similarly, एक ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि ये भी mn होगा. दिस ब्रैकेट इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस ब्रैकेट इज वेरी इंपॉर्टेंट. यहाँ ब्रैकेट नहीं है. इस पर्टिकुलर सिचुएशन का मतलब क्या होता है? इस पर्टिकुलर सिचुएशन का मतलब ये होता है, a इज द बेस एंड m टू द पावर n इज द पावर. a इज द बेस एंड यहां पर m टू द पावर m, m टू द पावर n इज द पावर. तो मैं दो एग्जाम्पल लेता हूं. इसका आंसर x टू द पावर x टू द पावर x ही होगा, लेकिन मान लो तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? x टू द पावर x स्क्वायर. ये डिफरेंस है दोनों में, ब्रैकेट होना नहीं होना से. अच्छा, 5 क्यूब का पावर 4, तो क्या लिखेंगे? 5 टू द पावर 12. बट मान लो अगर ऐसा है तो दिस इज 5 टू द पावर 81, क्योंकि 3 टू द पावर 4 का वैल्यू इज 81. सो वी हैव सीन द डिफरेंस बिटवीन द टू सिमिलर लुकिंग फॉर्मूलाज. Done. Next, a to the power m equals to b to the power m. Then, a is equals to b. So, what is proved over here? If power is same on the sides of the equation, on both the sides of the equation, on both the sides of the equation, then their base are equal, then their base are equal, x cube equals to y cube, therefore x equals to y, x cube equals to y cube. Example liya hum yahan par, aur ek example le sakte hain. X to the power 4 equals to 2 to the power 4. Therefore, x equals to 2. ऐसा हम लोग बहुत सारा sums करेंगे इस property के ऊपर based. तो इसको star मारो. It is boldly used. ठीक है? यहां तक क्लियर है? नेक्स्ट विल बी नंबर 9. सो इफ ए टू द पावर एन इक्वल्स टू ए टू द पावर एम, देन एम इज इक्वल्स टू एन. इसका मतलब क्या हुआ कि इफ बेस आर इक्वल ऑन both the sides of the equation, on both the sides of the equation, then their powers are also equal, then their powers are also equal. So what kind of example can you give over here is, if 2 to the power x equals to 8, find x. If 2 to the power x equals to 8, find x. So what do I do is, if 2 to the power x equals to 8, then 2 to the power x equals to 2 ka cube, x equals to 3. Therefore x equals to 3. You can see that base is same, then powers are equal. ठीक है ना? कोई दिक्कत अभी तक? वी आर जस्ट लर्निंग द प्रॉपर्टीज, नॉट द एप्लीकेशन ऑफ प्रॉपर्टीज. नेक्स्ट विल बी क्वेश्चन नंबर 10.
sorry, property number 10. It's very logical that mth root of a can be written as a to the power 1 by m. Mth root of a can be written as a to the power 1 by n. For example, square root of x, we write it as x to the power half. Because if कोई भी number mentioned नहीं रहता है यहाँ पर, तो इसको हम लोग क्या मानते हैं? 2 मानते हैं. अगर कोई भी number नहीं रहता है तो अपने इसको क्या मानते हैं? 2 मानते हैं. ठीक है. Next example is cube root of 2. तो how do we write 2 to the power 1 by 3? Now what I want to explain you is this 3x. What is the meaning of this? This means 3 into x to the power 1 by 3. Do not make 3 into 3, 9. तो वो देखना, वो रूट के ऊपर दिया हुआ है कि रूट के साइड में दिया हुआ है. That is very important to identify whether it's a part of the root or it is in multiplication of the root. You have to understand those things. ठीक है ना. नेक्स्ट आप रिलेटेड टू दिस ओनली a टू द पावर n. तो हम लोग उसको क्या लिखेंगे? a टू द पावर n 1 बाई m. नेक्स्ट स्टेप में a टू द पावर n बाई m. रूट का मतलब ही 1 बाई समथिंग. सो मोस्ट ऑफ द टाइम्स लाइक फिफ्थ रूट ऑफ x टू द पावर स्क्वायर. सो वी विल राइट लाइक दिस, इट्स x टू द पावर 2 बाई 5. मोस्टली दिस काइंड इन कैलकुलस का सम्स, इन कैलकुलस सम्स इज अ बहुत ज्यादा इफेक्टिव है दिए चाहे प्रॉपर्टीज और लॉज ऑफ इंडेक्सेस का. ठीक है ना. नेक्स्ट क्या समझाना चाह रहे हैं कि अगर आप पावर को शिफ्ट करते हो, इफ यू आर शिफ्टिंग द पावर, ठीक है, देन इट गेट्स शिफ्टिंग द पावर टू द अदर साइड, शिफ्टिंग द पावर टू द अदर साइड, इट गेट्स reciprocaled. It gets reciprocaled. तो यहां लिख सकते हम लोग therefore a is equals to k to the power 1 by m. therefore a is equals to k to the power 1 by m. therefore a is equals to k to the power 1 by m. तो ये लोग का बोलने का मतलब क्या था, ध्यान से देखना. ठीक है, अगर x cube equals to 27 दिया हुआ है, अगर x cube equals to 27 दिया हुआ है, एग्जाम्पल लिए है हम, तो x equals to 27 to the power 1 by 3 हम लिख सकते हैं. अगर x cube equals to 27 दिया हुआ है तो x equals to 27 to the power 1 by 3 लिख सकता है. तो मेरा बोलने का मतलब क्या था, मेरा बोलने का मतलब ये था कि मान लीजिए a plus b का whole square is equals to 5 का square, तो ये पावर यहां शिफ्ट हुआ तो क्या आएगा, a प्लस बी इक्वल्स टू 5 टू द पावर 2 बाई 2. कैंसल होकर के क्या बचा, 5 बचा. वरना सीधा पावर हटा देते तो भी, तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है कि अगर वो वहां जाएगा तो इट विल गेट रेसिप्रोकल्ड. और मैंने ठीक इसके पहले क्या सिखाया था आपको कि मान लीजिए यहां पर 2 टू द पावर माइनस एक्स है, यहां पर 8 है. ठीक है, तो आप क्या कर सकते हैं, 1 बाई 2 टू द पावर x लिख सकते हैं, इक्वल्स टू 2 का क्यूब. तो मैं क्या समझाना चाहता हूं आपको कि जब पावर, अगर यहां पर x टू द पावर कुछ है, ठीक है, और ये इक्वल्स टू है, और मान लीजिए समथिंग है यहां पर, तो जब पावर को आप यहां शिफ्ट कर रहे हैं तो इट इज गेटिंग रेसिप्रोकल्ड. जब पावर को आप यहां शिफ्ट कर रहे हैं तो सिर्फ क्या चेंज हो रहा है, साइन चेंज हो रहा है.
ये चीज समझना बहुत जरूरी है आपको कि जब सेम साइड में ऊपर नीचे करते हैं तो साइन चेंज होता है, जब ऑपोजिट साइड में उसको ट्रांसफर करते हैं तो क्या चेंज होता है, इट गेट्स रेसिप्रोकल, साइन विल रिमेन द सेम. ठीक है, साइन विल रिमेन द सेम. डन. ठीक है, नेक्स्ट नंबर विल बी 13. बोल रहा है ए बाई बी होल टू द पावर एक्स, तो इसको क्या लिख सकते हैं, तो एक्स बाई वाई टू द पावर माइनस टू का होल क्यूब मान लो अगर है तो एक्स क्यूब बाई वाई टू द पावर माइनस सिक्स. ब्रैकेट्स ओपन होगा तो सब में बटेगा. सिमिलरली ये वाला प्रॉपर्टी इसको भी अप्लाई कर सकता है, एग्जाम्पल हम ले ही सकते हैं, होल टू द पावर एक्स तो टू टू द एक्स इंटू थ्री टू द पावर एक्स. नेक्स्ट, रूट ए बी कैन बी रिटन एज रूट ए इंटू रूट बी. कॉन्सेप्ट क्या बोलता है, रूट ए बी को आप क्या लिख सकते हो, ए बी टू द पावर हाफ, देन लास्ट लॉ के हिसाब से ए टू द पावर हाफ इंटू बी टू द पावर हाफ, देन अगेन रूट ए इंटू रूट बी. तो हम जो भी प्रॉपर्टी लिखवाएगा समझा के लिखवाएगा, ऐसे वैसे कुछ नहीं लिखवाएगा. तो सिमिलरली mth root of AB can be written as mth root of A into mth root of B. mth root of A is equals to mth root of B. Lastly but not the least, there are a lot of things to learn in this chapter more. कि अगर a बाई बी टू द पावर m दिया हुआ है तो इसको रेसिप्रोकल करके हम ये लिख सकते हैं, मतलब इफ बेस इज गेटिंग इन्वर्टेड दैट इज रेसिप्रोकल्ड, दैट इज रेसिप्रोकल्ड, therefore power will change its sign, power will change its sign. If base is getting an inverted, that is reciprocal, power will change its sign, power will change its sign. Clear? अब इसके कुछ कुछ टेक्निक्स है जो कि आप ऑलरेडी कैलकुलेटर वाले क्लास में सीख चुके हो, मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन कर दे रहा हूं आपको क्विकली, क्विक रिकैप, इट्स अ क्विक रिकैप. ठीक है, जिनको भी समझना है वो मेरे कैलकुलेटर वाले क्लास में जाकर के देख सकते हैं ये चीज. मैं भी एग्जाम्पल ले रहा हूं, 4 to the power 5, 2 to the power -8, 16 to the power 1/3. ठीक है, मैं ये तीन का पहले एग्जांपल ले रहा हूं. अगर 4 to the power 5 हमको कैलकुलेट करना है तो 4 into equals to 4 times. द लॉजिक बिहाइंड दिस पॉजिटिव पावर इज जस्ट प्रेस द नंबर, मल्टीप्लाई वंस एंड इक्वल्स टू विल बी n-1 times. Equals to will be pressed n-1 times. You don't need to do 4 into 4 into 4 into 4. You can easily do with this type of method. 4 into equals to how many times? 4 times. ठीक है, तो आप मेरे को करके बताएंगे. 2 to the power 6, बताइए क्या करना पड़ेगा मेरे को. 2 into कितना बार? Once.
इक्वल्स टू कितना बार, फाइव टाइम्स, क्योंकि पावर में क्या है, सिक्स है। सर ये बताइए माइनस रहेगा तो क्या करना है, टू डिवाइड प्रेस करना है, क्या प्रेस करना है, डिवाइड प्रेस करना है, कितना बार, एक बार। उसके बाद इक्वल्स टू एन टाइम्स, इन आवर केस एट टाइम्स, इन आवर केस एट टाइम्स, टू डिवाइड इक्वल्स टू इक्वल्स टू इक्वल्स टू इक्वल्स टू एट टाइम्स। ठीक है, चलिए आप करके दिखाइए मेरे को। 1.1 टू द पावर माइनस फाइव, 1.1 टू द पावर माइनस फाइव, तो 1.1 डिवाइड इक्वल्स टू फाइव टाइम्स, इक्वल्स टू फाइव टाइम्स, इक्वल्स टू फाइव टाइम्स, क्लियर। और अगर क्यूब रूट निकालना हो आपको तो क्या करेंगे आप, नंबर को टाइप करके 12 बार स्क्वायर रूट माइनस वन डिवाइडेड बाई थ्री प्लस वन इंटू इक्वल्स टू 12 टाइम्स। 16 को 12 बार स्क्वायर रूट प्रेस करिए, 16 का 12 बार स्क्वायर रूट प्रेस करिए, माइनस वन, माइनस वन करने के बाद डिवाइडेड बाई थ्री प्लस वन, उसके बाद इनटू इक्वल्स टू इनटू इक्वल्स टू इनटू इक्वल्स टू, इस सीक्वेंस में 12 बार करना है। ठीक है सर, अगर 1.02 पावर में 60 निकालना पड़ा तो क्या करेंगे, 59 टाइम्स इनटू करेंगे क्या, दरकार नहीं है। 1.02 को आप ब्रेक कर लीजिए 5 इंटू 4 इंटू 3 में, ब्रेक किया हम, ठीक है, जैसे भी आपको ब्रेक करना है। अब उसके बाद टेक वन एट ए टाइम, पहले 1.02 लिए, इंटू इक्वल्स टू 4 टाइम्स, जब इंटू के बाद इक्वल्स टू 4 टाइम्स करें तो पावर में 5 आ गया, फिर से इंटू इक्वल्स टू 3 टाइम्स, इसका मतलब क्या, मेरा पावर में 20 आ गया, फिर से इनटू इक्वल्स टू 2 टाइम्स, तो ये मेरा 5 हुआ, ये मेरा 20 हो गया, ये मेरा 60 हो गया। पहले 4 बार किया तो 5 हुआ, फिर 5-5 करके बढ़ने लगा, 5 था ही 10 15 20, फिर 20 से 40, 40 से 60, ऐसे, ठीक है। चलो लेट अस मूव अहेड विद द एग्जांपल्स। बताओ इसका आंसर क्या होगा, 8/27 टू द पावर 1/3, तो हम लोग 8 को क्या लिखेंगे, 2 का क्यूब, 27 को 3 का क्यूब, पावर में 1/3, ऊपर नीचे दोनों जगह सेम पावर है, बाहर निकाल दो तो 2/3, 3 इंटू 1/3, 3 कैंसिल हो गया, तो क्या बच रहा है, 2/3, सही बोला ना। अच्छा नेक्स्ट एग्जाम्पल, 81 एक्स टू द पावर 4 बाई वाई टू द पावर माइनस 8 होल टू द पावर 1/4, अंदर ले जाओ, गलत, कभी मत करना ऐसा, कभी मत करना, कि यहाँ पे 81 है, कंफ्यूज कर जाएंगे आप लोग, तो हम लोग इसको क्या लिखेंगे, 3x टू द पावर 4 बाई वाई का माइनस 2 टू द पावर 4, सही लिखा मैंने, मैंने सबको पावर 4 के टर्म्स में कन्वर्ट कर दिया, और बाहर में 1/4 है ही, तो नेक्स्ट स्टेप क्या हो जाएगा, 3x इंटू वाई टू द पावर स्क्वायर, सही लिखा क्या,
नीचे से ऊपर जाएगा तो वो क्या बन जाएगा, वाई स्क्वायर होल टू द पावर 4 × 1/4। मेरा आंसर आ गया 3xy स्क्वायर। मेरा आंसर आ गया 3xy स्क्वायर। मेरा आंसर आ गया 3xy स्क्वायर। ठीक है, अब जब अपने प्रपोर्शन में लास्ट वाला सम किए थे उसमें अपने क्या सीखे थे, उसमें अपने ये सीखे थे कि अगर साइक्लिकल फॉर्म होगा और इसका एडिशन क्या होता है, जीरो होता है, तो अगर एक्स के पावर में साइकिल फॉर्म आएगा, ठीक है, तो एक्स द जीरो आंसर विल बी वन। इसका मतलब जब जब साइकिल बाबा सर पर चढ़ के आएंगे, जब जब साइकिल बाबा सर पर चढ़कर आएंगे आंसर विल बी इक्वल्स टू वन। सर एग्जाम्पल लीजिए एक बार आप, बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है, एक्स दवर ए माइनस बी इंटू एक्स दवर बी माइनस सी इंटू एक्स दवर सी माइनस ए। इसका मतलब एक्स द पावर ए माइनस बी प्लस बी माइनस सी प्लस सी माइनस ए। नाउ दिस एंटायर थिंग इज इन द फॉर्म ऑफ अ साइकिल, सो माई नेक्स्ट स्टेप विल बी एक्स दवर जीरो। तो क्या गलत लिखे हम, हमने क्या गलत लिखवाया आपको, क्या गलत लिखा है बोलिए, कि जब जब साइकिल बाबा सर पर चढ़कर आएंगे आंसर क्या आएगा, वन। नाउ दिस इज जस्ट अ सिंपल फॉर्म ऑफ द एक्सप्रेशन, ठीक है, व्हाट कैन बी अदर फॉर्म्स ऑफ द एक्सप्रेशन, पहले इसको कॉपी कर लीजिए आप लोग। डन, जस्ट राइट डाउन फ्यू ऑफ द टाइप्स ऑफ साइक्लिकल फॉर्म। एक टाइप मैंने करवा दिया है, नेक्स्ट टाइप आप लोग लिख लीजिए, टाइप ए इंटू बी माइनस सी प्लस बी इंटू सी माइनस ए प्लस सी इंटू ए माइनस बी। नेक्स्ट टाइप विल बी ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस सी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। Now this particular type can be expressed in the form of this, a plus b into a minus b, b plus c into b minus c, plus c minus c plus a into c minus a, either this or that. Next can be a cube minus b cube minus c cube minus a cube. Now this can be in the form of a माइनस बी इंटू ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर, बी माइनस सी इंटू बी स्क्वायर प्लस बी सी प्लस सी स्क्वायर, सी माइनस ए इंटू सी स्क्वायर प्लस ए सी प्लस ए स्क्वायर। Now, this is also one of the cyclical tricks. Sorry.
यहां तक हुआ? चलिए एग्जाम्पल देखते हैं क्वेश्चन का कैसा आ सकता है. एक्स टू द रे बाई एक्स टू द बी होल इंटू ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर इंटू एक्स टू द बी बाई एक्स टू द सी बी स्क्वायर प्लस बी सी प्लस सी स्क्वायर इंटू एक्स टू द सी बाई एक्स टू द रे सी स्क्वायर प्लस ए सी प्लस ए स्क्वायर. ये मेरा एग्जाम्पल है. तो नेक्स्ट स्टेप हम क्या लिखेंगे? नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे बोलो? एक्स टू द पावर ए माइनस बी एक्स टू द पावर बी माइनस सी एक्स टू द पावर सी माइनस ए. तो समझ में आ रहा है साइक्लिकल फॉर्म है? नाउ दिस इज ऑफ द साइक्लिकल फॉर्म. साइक्लिकल फॉर्म आएगा ही क्योंकि बीच में क्या है? इनटू है ना. तो एक्स वर्स जीरो आंसर वन. एक्स वर्स जीरो आंसर वन. ठीक है, एक और एग्जाम्पल देखते हैं. हाँ, क्या हो? वन बाई वन प्लस जेड टू द पावर ए माइनस बी प्लस जेड टू द पावर ए माइनस सी. 1 by 1 plus z to the power b minus c z to the power b minus a plus 1 by 1 plus z to the power c minus a plus z to the power c minus b. जब भी इस टाइप का सम्स रहेगा ना, ठीक है, तो हम लोग को ऐसा कोशिश करना है कि ऊपर नीचे सेम हो जाए और कट के फिर वो 1 आ जाए मेरा आंसर. ठीक है, तो देख के समझ में आ रहा है सेम करने के लिए पहला वाला को हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एंड डिवाइड भी करना पड़ेगा z टू द पावर माइनस ए से, दूसरे वाले को z टू द पावर माइनस बी से और तीसरे वाले को z टू द पावर माइनस सी से. तो मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा देखो ध्यान से. z टू द पावर माइनस ए बाई z टू द पावर माइनस ए प्लस z टू द पावर माइनस बी प्लस z टू द पावर माइनस सी. सर कैसे हुआ? z टू द पावर a इंटू z टू द पावर माइनस ए कट पिट के क्या हो जाएगा? वन. एनी बेस विथ अ पावर मल्टीप्लाइड बाय सेम बेस एंड सेम पावर बट विथ अ डिफरेंट साइन इज इक्वल्स टू वन. ठीक है, प्लस z टू द पावर माइनस b बाय z टू द पावर माइनस बी प्लस z टू द पावर माइनस ए प्लस z टू द पावर माइनस सी प्लस z टू द पावर माइनस सी बाई. आप लोग देख सकते हैं यहां पर हम लिखेंगे सिंस a टू द पावर m इंटू a टू द पावर माइनस m इज इक्वल्स टू वन. सिंस a टू द पावर m इंटू a टू द पावर माइनस m इज इक्वल्स टू वन. अब आप देख सकते हैं कि आपका बेस इक्वल हो गया. मेरा बेस क्या हो गया? यही मेरा बेस है तीनों में. तीनों का डिनोमिनेटर सेम है, ऊपर में क्या बच रहा है? जो नीचे बच रहा है वही ऊपर बच रहा है इज इक्वल्स टू वन. जो नीचे बच रहा है ठीक है. अब मैं आपको तो देखो अब इतना कुछ सीख लिया ना, एमसीक्यू फॉर्म है तो क्वेश्चन का टाइप देख लो. इस टाइप का आएगा तो आंसर क्या आएगा? जीरो होगा. सॉरी, आंसर क्या होगा? वन होगा.
ठीक है, मैं रटवा नहीं रहा हूं, मैं समझा दिया, आप घर जाके उसको सॉल्व करना, आंसर वही आएगा। ठीक है, तो अदर टू टाइप्स कैन बी इफ ए प्लस बी प्लस सी इक्वल्स टू जीरो, इफ ए प्लस बी प्लस सी इक्वल्स टू जीरो देन, अगर ए प्लस बी प्लस सी जीरो और इस फॉर्म में सम आया तो आंसर वन होगा, वन बाई एक्स टू द पावर बी प्लस एक्स टू पावर सी प्लस वन, प्लस वन बाई एक्स टू पावर सी प्लस एक्स टू पावर ए प्लस वन, प्लस वन बाई एक्स टू द पावर ए प्लस एक्स टू पावर बी प्लस वन। तो ये साइक्लिकल फॉर्म में है, बी सी सी ए ए बी, ये साइक्लिकल फॉर्म में है। आंसर वन, आंसर वन। ठीक है, इसी को और एक टाइप है, इफ एक्स वाई जेड is equals to 1, then the value of one by 1 plus x plus y to the power minus 1 plus 1 by 1 plus y plus z to the power minus 1 प्लस वन बाई वन प्लस जेड प्लस एक्स टू द पावर माइनस वन। अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो अब ये क्या है, साइक्लिकल फॉर्म हो गया, आंसर वन। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट, ए टू द पावर पी इक्वल्स टू बी, बी टू द क्यू इक्वल्स टू सी, सी टू द पावर आर इक्वल्स टू ए। आप देख रहे हैं ए से पहले बी में जा रहा है, बी से सी में, सी से वापस ए में चला गया। तो देखो ध्यान से मेरा बात सुनना, बी का वैल्यू हम यहां पुट कर सकते हैं, हाँ या ना? b के जगह हम क्या पुट कर सकते हैं, a टू द पावर p कर सकते हैं क्या? देखो, पुटिंग b इक्वल्स टू a टू द पावर p, तो ये वाला क्या बन जाएगा, a टू द पावर p q इक्वल्स टू c। ठीक है, अब पुटिंग c इक्वल्स टू a टू द पावर p q, तो ये वाला क्या बन जाएगा, ए टू दवर पी क्यू आर इक्वल्स टू ए टू दवर वन, पावर में कुछ नहीं है मतलब वन, देयर फॉर पी क्यू आर इज इक्वल्स टू वन, देयर फॉर पी क्यू आर इज इक्वल्स टू वन। तो ये चीज ध्यान रखना, अगर ये साइक्लिक ऑर्डर में रहेगा तो प्रोडक्ट ऑफ पावर्स इज इक्वल्स टू वन, इफ दिस इज इन साइक्लिक ऑर्डर then product of powers is equals to 1, is equals to 1, is equals to 1। तो similar question क्या है इसका, similar question क्या है, a to the power m equals to b, b to the power n equals to c, c to the power r equals to d, d to the power p equals to a। बताओ इसमें कंडीशन क्या होना चाहिए, कि m n r p is equals to 1, साइक्लिक ऑर्डर है ना, तो प्रोडक्ट ऑफ पावर
is equals to 1, product of power is equals to 1. Product of power is equals to 1. अभी तक क्लियर हुआ? सुनो एक बार रिकैप करो, अभी तक हम लोग क्या सीखे हैं? लॉज ऑफ इंडिसेस, अभी तक हम लोग ये सीखे लॉज ऑफ इंडिसेस, उसके बाद हम लोग क्या सीखे? लॉज ऑफ इंडिसेस बाद क्या सीखे सर? साइक्लिकल फॉर्म। अभी देखिए दो पार्ट हम लोग कवर किए हैं, लॉज ऑफ इंडिसेस एंड साइक्लिकल फॉर्म, ठीक है? लॉज ऑफ इंडिसेस एंड साइक्लिकल फॉर्म। ठीक है, क्वेश्चन लिखो। इफ 2 to the power a इक्वल्स टू 3 to the power b equals to 12 to the power c, then find the value, then find the value of 1 by c minus 1 by b minus 2 by a. Then find the value of 1 by c minus 1 by b minus 2 by a. ठीक है, तो 12 equals to 2 का square into 3 लिख सकते हैं हम, 12 is equals to 2 का square into 3 लिख सकते हैं हम, ठीक है? पहले हम तुमको लॉन्ग कट समझाएंगे, लॉन्ग कट समझाने के बाद तुमको शॉर्टकट दिखाएंगे, तुमको जो प्रोसेस अच्छा लगे तो वो करना। लॉन्ग कट क्या होगा देखो ध्यान से, 2 to the power a equals to 3 to the power b equals to 12 to the power c equals to k, ब्रैकेट में से, तो 2 क्या हो गया, k to the power 1 by a, 3 k to the power 1 by b, 2 to the power a equals to 3 to the b equals to 12 to the power c equals to k, ब्रैकेट में से, तो 2 का वैल्यू क्या हो गया था, k to the power 1 by a, 3 का वैल्यू k to the power 1 by b, और 12 का वैल्यू k to the power 1 by c, एम आई राइट? हाँ, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, पावर शिफ्ट होगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा, पक्का ना? तब यहां पुट करेंगे उसको, तो क्या आएगा मेरा, k to the power 1 by c इक्वल्स टू k to the power 1 by c इक्वल्स टू k to the power 1 by a का स्क्वायर इंटू k to the power 1 by c, सॉरी 1 by b, यही आएगा। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या लिखेंगे हम, k to the power 1 by c इक्वल्स टू k to the power 2 by a प्लस 1 by b। तुमको कहां तक हुआ तुम्हारा, ये पावर शिफ्ट, ये स्टेप क्लियर नहीं हुआ? 2 इक्वल्स टू k to the power 1 by a इक्वल्स टू k लिए ना, तो a यहां शिफ्ट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये 1 by a, b शिफ्ट होगा तो क्या हो जाएगा, अब यहां पे 12 को हम लोग ब्रेक किए थे 2 square into 3 में, तो 12 का वैल्यू पुट किए, 2 का वैल्यू पुट किए, 3 का वैल्यू पुट किया, बेस सेम है तो पावर्स विल गेट एडेड, अब बेस सेम है पावर्स विल गेट व्हाट इक्वल, बेस सेम होने से पावर क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा ना, तो अल्टीमेटली ये क्या आ रहा है, 1 by c इक्वल्स टू 2 by a प्लस 1 by b। अब जो प्रूफ, जो वैल्यू निकालना है उसके हिसाब से इन सबको इधर ले आओ,
तो 1 बाई सी माइनस 2 बाई ए माइनस 1 बाई बी इक्वल्स टू जीरो। मेरे को तो ये इसी का आंसर पूछा था ना, मेरे को तो यही आंसर पूछा था कि 1 बाई सी माइनस 1 बाई बी माइनस 2 बाई ए क्या होगा, तो हम लोग आंसर क्या लिखेंगे, जीरो। दिस इज ए लॉन्ग कट प्रोसेस, ठीक है, देख लो भाई अच्छा से। पहले क्या किए, 12 को ब्रेक किए, फिर इक्वल्स टू के लिए, 2, 3, 12 का इंडिविजुअल वैल्यू निकाले, पुट किए, लॉज ऑफ इंडिसेस अप्लाई किया और मेरा आंसर आ गया, ठीक है। अब ध्यान से, एकदम ध्यान से जो समझा रहे समझो, एक बार में आंसर निकलेगा, थोड़ा सा हल्का सा दिमाग का प्रोसेसिंग चाहिए बस। क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन क्या था, 2a equals to 3b equals to 12c, ठीक है। फिर हम लोग क्या कर रहे थे, 12 को ब्रेक कर रहे थे, किसमें, 2 का स्क्वायर इंटू 3 में, किसमें ब्रेक किए, 2 का स्क्वायर इंटू 3 में, ठीक है। अच्छा अब क्या करना है, ध्यान से, इसका पावर में क्या है, 1, इसका पावर में क्या है, 1, नीचे वाला का पावर बाई ऊपर वाला का पावर, 12 का यहां पावर क्या है, 1, 12 का यहां पावर क्या है, c, इक्वल्स टू, यहां पर 2 का पावर क्या है, 2 बाई ए इंटू है मतलब प्लस 1 बाई बी, तो हो गया मेरा, मतलब पावर ऑफ स्टेप 2 न्यूमरेटर बन जाएगा, पावर ऑफ स्टेप 1 डिनोमिनेटर बन जाएगा, इनटू बन जाएगा प्लस, डिवाइड बन जाएगा माइनस। देख लो भाई एकदम ध्यान से देखो, कोई हड़बड़ी नहीं है। पक्का, कोई दिक्कत है तो बोलो, कोई दिक्कत नहीं, हमको समझा देंगे, एक दो सम्स और करेंगे ना तो क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं उसमें। यहां तक क्लियर है ना आपको, ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं। 5.678 टू द पावर x इज इक्वल्स टू 0.5678 टू द पावर y इज इक्वल्स टू 1000 हमसे पूछ रहा है कि 1 बाई एक्स माइनस 1 बाई वाई क्या होगा, ठीक है। तो अभी हम क्या लिख सकते हैं, मेरा क्वेश्चन मेरा औकात का नहीं है क्योंकि इसमें पावर नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे पता है, 5.678 टू द पावर एक्स इक्वल्स टू 0.5678 टू द पावर वाई इक्वल्स टू 10 का क्यूब। अब हम इसके नीचे क्या लिखेंगे, 5.678 इक्वल्स टू 0.5678 इंटू 10 इंटू 10, ये तो इक्वेशन बन ही रहा है मेरा, ये तो इक्वेशन बन ही रहा है मेरा, इसमें तो कोई फॉर्मूला अप्लाई नहीं हुआ है, ये तो मैथ्स है। हाँ, इसका पावर में क्या था,
वन इसका पावर में क्या था, वन इसका पावर में क्या था, वन, तो वन बाई एक्स इज इक्वल्स टू वन बाई वाई प्लस वन बाई थ्री, है ना। तो वन बाई एक्स माइनस वन बाई वाई इक्वल्स टू क्या आ गया, यही मेरा आंसर हो गया। यही मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट। दिया हुआ है x इज इक्वल टू फोर टू द पावर वन बाई थ्री प्लस फोर टू द पावर माइनस वन बाई थ्री। हमको वैल्यू निकालना है x क्यूब माइनस थ्री एक्स का, हमको वैल्यू निकालना है x क्यूब माइनस थ्री एक्स का। ठीक है, तो सबसे पहले ध्यान दो मेरे एक चीज का, हमको बताओ ए प्लस बी होल क्यूब का क्या फॉर्मूला होता है, ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस थ्री ए स्क्वायर बी प्लस थ्री ए बी स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है, राइट। और ए क्यूब प्लस बी क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी का होल क्यूब माइनस थ्री ए बी इंटू ए प्लस बी। इसका एक फॉर्मूला और होता है, पता है क्या, ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस थ्री ए बी इंटू ए प्लस बी। तो ये वाला फॉर्मूला लिखो, ए प्लस बी का होल क्यूब इज इक्वल्स टू ए क्यूब प्लस बी क्यूब प्लस थ्री ए बी इंटू ए प्लस बी, और ए माइनस बी होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होगा, ए क्यूब माइनस बी क्यूब प्लस माइनस थ्री ए बी इंटू ए माइनस बी। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, जब a और b का बेस सेम हो, पावर भी सेम हो, बट पावर विल हैव अ डिफरेंट साइन, तो हम लोग ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे ताकि मेरा सिंप्लीफिकेशन और इजी हो जाए। तो मेरे को क्या बोला है, ध्यान से देखो, x इज इक्वल टू फोर टू दर वन बाई थ्री प्लस फोर टू दर माइनस वन बाई थ्री, क्यूबिंग बोथ द साइड्स, क्यूबिंग बोथ द साइड्स, तो क्या मिलेगा मेरे को, यहां से मिल जाएगा x क्यूब इक्वल्स टू फोर के पावर में वन प्लस फोर टू द पावर माइनस वन प्लस थ्री इंटू फोर टू द पावर वन बाई थ्री इंटू फोर टू द पावर माइनस वन बाई थ्री, और ब्रैकेट में फोर टू द पावर वन बाई थ्री प्लस फोर टू द पावर माइनस वन बाई थ्री। अब मैं पहला बात तो इसको हाईलाइट करना चाहता हूं, इसको हाईलाइट क्यों करना चाहता हूं कि इसका मल्टीप्लीकेशन क्या होगा, वन, और दूसरा बात मैं इसको हाईलाइट करना चाहता हूं क्योंकि दिस इज ऑलरेडी इक्वल्स टू एक्स एज पर द गिवन इक्वेशन, है ना। तो एक्स क्यूब इज इक्वल्स टू फोर प्लस वन बाई फोर प्लस थ्री एक्स,
एक्स क्यूब इज इक्वल्स टू 4 प्लस 1 बाई 4 प्लस 3x, इसको उधर ले जा तो क्या आया मेरा, एक्स क्यूब माइनस 3x इज इक्वल्स टू 4 का स्क्वायर प्लस 1 बाई 4। 3x उधर चल गया, फिर एलसीएम लिए, मेरा आंसर क्या आ गया 17/4, मेरा आंसर क्या आ गया 17/4, मेरा आंसर क्या आ गया 17/4। अब हम क्या समझाना चाहते हैं आपको वो आप समझिए। पहले क्वेश्चन कॉपी कर लिया आप लोग ने, ठीक है, एक बार में समझना हो तो समझिएगा, 10 बार समझेंगे तो नहीं समझ में आएगा, एक बार में समझना होता है ये सब ट्रिक। अगर प्लस में दिया है, अगर प्लस में दिया है तो माइनस पूछेगा, अगर प्लस दिया है तो क्या पूछेगा, माइनस पूछेगा, आंसर होगा पी का स्क्वायर प्लस 1 बाई पी। अगर प्लस में दिया है तो क्या पूछेगा, माइनस, और आंसर क्या होगा, गिवन वैल्यू का स्क्वायर, मतलब इसका जो बेस वैल्यू है पी, इसका स्क्वायर प्लस 1 बाई पी। ठीक है, तो अभी हम लोग को देखो, मैं आपको दो क्वेश्चन दिखा रहा हूं, जो एक क्वेश्चन अभी आपने किया, आपने क्या किया है, क्वेश्चन एक्स इक्वल्स टू 4 to the power 1/3 प्लस 4 to the power -1/3, क्या दिया हुआ था, प्लस, पूछा क्या, एक्स क्यूब माइनस 3x। तो अगर मैं आपको ये ट्रिक पहले सिखा देता तो आप इसका आंसर क्या बोलते, आप इसका आंसर बोलते सर गिवन वैल्यू का स्क्वायर प्लस 1/p। लेकिन अगर x इज इक्वल्स टू ये दिया हुआ है और आपसे पूछ रहा है ये, तब तो आप एग्जाम में कंफ्यूज हो जाएंगे। एक्सेलेंट, ये लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया है, यहां से 5 कॉमन लीजिए तो क्या बचेगा, एक्स क्यूब माइनस 3x, पूछा क्या है, प्लस, दिया क्या है, प्लस, पूछेगा क्या, तो आंसर क्या होगा, अगर ऑलरेडी ये मल्टीप्लाई करके दिया रहेगा तो सिर्फ स्क्वायर प्लस 1, अगर मल्टीप्लाई नहीं किया तो स्क्वायर प्लस 1/4, इसका मतलब प्लस पूछेगा, प्लस दिया रहेगा तो माइनस पूछेगा, आंसर होगा स्क्वायर प्लस 1। आप लोग का कहां से ये कॉपी हुआ पहले बताइए, तुमको ये कॉपी हो गया आप लोग का, ये पार्ट कॉपी है, हाँ यहां इसको करिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिख करके, दिस इज VVIP, इनको ऐसा ही ट्रीट करिएगा आप, VVIP, प्लस दिया रहेगा तो माइनस पूछेगा। बेटा मैं रटा नहीं रहा हूं क्योंकि ऑनलाइन वाले बच्चे भी देखेंगे ना, उनको समझाना पड़ेगा कि हम रट नहीं रहे क्लास में, तो ये क्या है, ये समझ लिए हम कैसे हुआ है। अब ये इस टाइप का जितना भी सम्स आएगा उसमें यही एप्लीकेबल होगा कि प्लस दिया रहेगा तो माइनस पूछेगा तो आंसर होगा स्क्वायर प्लस 1/p। बोलो क्लियर है ये, अब देखो जो मैं लिख रहा हूं सही की गलत है,
माइनस दिया रहेगा तो प्लस पूछेगा, आंसर होगा, मैं तो पहले ही कहा था ना कॉन्सेप्ट भगवान होता है। इसका एग्जांपल क्या लिख सकते हैं हम लोग, एक्स इक्वल टू फाइव टू द पावर वन बाई थ्री माइनस दिस, पूछ रहा है एक्स क्यू प्लस थ्री एक्स, आंसर क्या होगा बोलो, फाइव स्क्वायर माइनस वन बाई फाइव। और एक एग्जांपल ले लो ये वाला, पूछ रहा है फोर एक्स क्यू प्लस ट्वेल्व एक्स, आंसर क्या होगा, फोर स्क्वायर माइनस वन बाई फोर, सॉरी देखा तुम लोग ज्यादा होशियार हो गए, मेरे ऑप्शन नहीं है, माइनस पूछेगा दिया रहेगा तो प्लस पूछेगा, आंसर होगा। ठीक है आगे बढ़ते हैं, देखिए 12 इंटू 12 इंटू 12 इंटू 12 डॉट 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 इन्फिनिटी, आंसर होगा 12, एज सिंपल एज दैट। अगर रूट के अंदर में कंटिन्यूअस रूट दिया हुआ है इन्फिनिटी तक तो 12 होगा, इन्फिनिटी तक दिया हुआ है तो 12 होगा आंसर, जो दिया हुआ वही आंसर हो जाएगा। ठीक है 12 इंटू 12 इंटू 12 ऐसे करते करते m टाइम्स बोला है, कितना टाइम्स बोल दिया m टाइम्स, तो अगर m टाइम्स बोला है तो आंसर होगा 12 होल टू द पावर 2 टू द पावर m माइनस 1 बाई 2 टू द पावर m, 2 टू द पावर m माइनस 1 बाई 2 टू द पावर m, 2 टू द पावर m माइनस 1 बाई 2 टू द पावर m। ठीक है आगे बढ़े, सर एक बार प्रूफ दीजिए ना, लेट a इक्वल्स टू रूट ओवर 12 रूट ओवर 12 रूट ओवर 12 डॉट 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 इन्फिनिटी। ठीक है तो क्या करेंगे, स्क्वायरिंग करेंगे बोथ द साइड्स, स्क्वायरिंग करेंगे बोथ द साइड्स, तो ये क्या हो जाएगा a स्क्वायर इक्वल्स टू 12 फिर से रूट 12 रूट 12 रूट 12 डॉट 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 इन्फिनिटी, तो ये क्या हो जाएगा ए स्क्वायर इक्वल्स टू 12 ए, अब 12 ए को उधर ले जा, ए स्क्वायर माइनस 12 ए इक्वल्स टू क्या जीरो, तो ए इंटू ए माइनस 12 इक्वल्स टू क्या जीरो, तो आइदर ए इक्वल्स टू जीरो, ठीक है तो इनटू में रहेगा तो क्या करना है क्लियर हो गया। ठीक है नेक्स्ट 12 प्लस रूट ओवर 12 प्लस रूट ओवर 12 ऐसे करते करते इन्फिनिटी टाइम्स, तो हम लोग को क्या करना पता है, जो भी गिवन नंबर रहेगा ना जो भी गिवन नंबर रहेगा उसको हम लोग कंटिन्यूअस ब्रेक करेंगे कंसेक्यूटिव नंबर्स में,
जो भी गिवन नंबर रहेगा उसको हम लोग कंसेक्यूटिव नंबर्स में ब्रेक करेंगे। तो 12 को ब्रेक कर रहे हैं 4 और 3 में, तो जो बड़ा वाला है वो आंसर हो जाएगा, जो बड़ा वाला है वो आंसर हो जाएगा, जो बड़ा वाला है वो आंसर हो जाएगा कंसेक्यूटिव नंबर्स में। 12 को कंसेक्यूटिव नंबर ब्रेक करो, 4 और 3 आएगा, तो लार्जर वन इज द आंसर। ठीक है, 12 माइनस 12 माइनस 12 डॉट डॉट डॉट, हाँ हाँ इसको भी ब्रेक करेंगे कंसेक्यूटिव नंबर्स में, तो जो स्मॉलर वन होगा वो आंसर हो जाएगा। ये मेरा आंसर हो गया, मतलब प्लस में लार्जर होता है, माइनस में स्मॉलर होता है, प्लस में लार्जर होता है, माइनस में स्मॉलर होता है, प्लस में लार्जर नंबर होता है, माइनस में स्मॉलर नंबर होता है। ठीक है ना, पक्का? इनटू हो गया, प्लस हो गया, माइनस हो गया, बचा क्या? डिवाइड, वो भी कर लो, 12 डिवाइडेड बाय 12 डिवाइडेड बाय 12 डॉट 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 इन्फिनिटी, तो क्या हो जाएगा ये 12 टू द पावर 1/3। डिवाइड होने से क्यूब रूट हो जाता है, डिवाइड होने से हो जाता है क्यूब रूट, डिवाइड होने से हो जाता है क्यूब रूट, डिवाइड होने से हो जाता है क्यूब रूट। ठीक है, पक्का? चलो कुछ कुछ सम देखते हैं आप लोग को आया है कि नहीं आया। 2 टू द पावर a 3 टू द पावर b 6 टू द पावर माइनस c, फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ 1 by a plus 1 by b plus 1 by c, फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ 1 by a plus 1 by b plus 1 by c। तो क्या लिखें हम लोग, 6 इक्वल्स टू व्हाट, 2 इंटू 3, पावर में क्या क्या है, 1 1 1, तो 1 by minus c equals to 1 by a plus 1 by b, therefore 1 by a plus 1 by b plus 1 by c equals to 0। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल, 4 टू द पावर x इक्वल्स टू 5 टू द पावर y इक्वल्स टू 20 टू द पावर z, फाइंड द वैल्यू ऑफ z। तो क्या लिखेगा तुम लोग, 20 इज इक्वल टू व्हाट, 4 इंटू 5
पावर में क्या है, वन वन वन, तो वन बाई जेड इक्वल्स टू वॉट, वन बाई एक्स प्लस वन बाई वाई। अब यहां पर एलसीएम लो तो वन बाई जेड इक्वल्स टू एक्स प्लस वाई बाई एक्स वाई, देयरफॉर जेड इज इक्वल्स टू एक्स वाई बाई एक्स प्लस वाई। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल लिखो, इफ एक्स इज इक्वल्स टू थ्री का क्यूब रूट प्लस थ्री का नेगेटिव क्यूब रूट, देन थ्री एक्स क्यूब माइनस नाइन एक्स। इफ एक्स इज इक्वल्स टू थ्री का क्यूब रूट प्लस थ्री का नेगेटिव क्यूब रूट, देन थ्री एक्स क्यूब माइनस नाइन एक्स, तो क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर प्लस वन। थ्री का स्क्वायर प्लस वन, थ्री का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है ना। नेक्स्ट, टू टू द पावर एक्स इंटू थ्री टू द पावर वाई इंटू फाइव टू द पावर जेड इक्वल्स टू 360। टू टू द पावर एक्स इंटू थ्री टू द पावर वाई इंटू फाइव टू द पावर जेड इक्वल्स टू 360। फाइंड एक्स प्लस वाई प्लस जेड, फाइंड एक्स प्लस वाई प्लस जेड। अब देखो यहां पे बेस तो सेम हो नहीं सकता, तो हम लोग क्या करेंगे, 2 टू द पावर एक्स इंटू थ्री टू द पावर वाई इंटू फाइव टू द पावर जेड, इसको ब्रेक करेंगे 360 को, तो 5 लिखा पावर में 1, क्यों, जैसे 5 कॉमन निकाल रहे 72 हो जा रहा है, 72 तो 5 से डिवाइड होगा नहीं, अब 3 स्क्वायर जा रहा है, क्यों, 72 बाई 3 24, 24 बाई 3 8 एंड 2 हो जा रहा है क्यूब, वी आर जस्ट टेकिंग आउट द फैक्टर्स ऑफ 360। तो मेरे हिसाब से x का वैल्यू हो गया 3, y हो गया 2, z हो गया 1, तो 3 प्लस 2 प्लस 1 6, 3 प्लस 2 प्लस 1 6, 3 प्लस 2 प्लस 1 6, है ना। फॉर एग्जाम्पल देखते फिर इंस्टीट्यूट का मैट करेंगे, x इंटू एक्स होल टू द पावर 1 बाई 3 इक्वल्स टू एक्स टू पावर 1 बाई 3 होल टू द पावर x, तो अब देखो ध्यान से, ये हो जाएगा 1 प्लस 1 बाई 3 और ये हो जाएगा x टू द पावर x बाई 3, है ना। अब बेस इज सेम, तो द पावर्स आर इक्वल, बेस इज सेम तो द पावर्स आर इक्वल, देयरफॉर एक्स इज इक्वल्स टू 4। देयरफॉर द एक्स इज इक्वल्स टू 4। चलो टेक आउट योर इंस्टीट्यूट मैट, इंडिसेस इन पेज नंबर, पेज इट इज 1.16। विल स्टार्ट ऑफ विद द एग्जांपल एज वी यूज टू डू, एग्जांपल वन,
2 into x to the power half into 3 x power में minus 1 if x is equals to 4 new institute mat page 1.16. So पहले 2 into 3 क्या हो गया 6 2 into 3 क्या हो गया 6 अब x का base same है तो 1 plus 2 minus 1 कांस्टेंट जो था 2 और 3 तो अपने मल्टीप्लाई हो गया अब x टू हाफ माइनस 1 मतलब क्या 6 x टू द पावर माइनस हाफ नाउ व्हेन वी प्लेस 4 ओवर हियर इट बिकम्स 4 टू द पावर माइनस हाफ दैट इज 6 इनटू 1 बाय रूट ओवर 4 क्योंकि पावर में हाफ का मतलब रूट होता है माइनस हाफ का मतलब 1 बाय रूट सो बेसिकली 6 बाय 2 इक्वल्स टू 3 6 by 2 is equals to 3. 6 by 2 is equals to 3. ठीक है नेक्स्ट अप 6 का ए बी स्क्वायर सी क्यूब इंटू 4 बी टू द माइनस 2 सी टू द माइनस 2 इंटू डी ये क्वेश्चन है 6 का ए बी स्क्वायर सी क्यूब इंटू 4 बी टू द पावर माइनस 2 सी टू द माइनस 3 इंटू डी जिसको जिसको हम हाईलाइट करेंगे ठीक है वो अपने आप में मल्टीप्लाई होके क्या हो जाएगा जिसको जिसको हम हाईलाइट करेंगे वो अपने अपने मल्टीप्लाई होके 1 हो जाएगा अब 6 इंटू 4 क्या होता है 24 ए डी ठीक है ना नेक्स्ट इज एग्जांपल 3 4 into x to the power minus 1 by x to the power minus 1 by 3. 4 into x to the power minus 1 by x to the power minus 1 by 3. तो ये क्या हो जाएगा? 4 into x to the power minus 1 into x to the power 1 by 3. नीचे वाला जब ऊपर आता है तो साइन चेंज हो जाता है. अब बेस सेम है. तो क्या होगा माइनस 1 प्लस 1 बाई 3 तो अल्टीमेटली 4 बाई एक्स टू द पावर 2 बाई 3 4 बाई एक्स टू द पावर 2 बाई 3 4 बाई एक्स टू द पावर 2 बाई 3 कैन एनीवन टेल मी वन मोर सिंप्लीफाइड वर्जन ऑफ दिस वी कैन राइट इट लाइक दिस 4 by cube root of x square MCQ में तो कुछ भी पूछ सकता है ना MCQ में तो कुछ भी पूछ सकता है नेक्स्ट इज एग्जाम्पल 4 क्या दिया है 2a to the power half into a to the power 2 by 3 into 6 a to the power minus 7 by 3, right? By 9 into a to the power minus 5 by 3 into a to the power 3 by 2 if a is equals to 4. तो पहले तो हम लोग ए का वैल्यू 4 पुट कर ही नहीं सकते आपको लॉजिकली समझना पड़ेगा पहले आपको सॉल्व करना है इसको तो 2 इंटू 6 क्या होता है 12 12 बाई 9 12 बाई 9
12 बाय 9 का मतलब क्या हो गया, 4 बाय 3, तो 4 बाय 3 यहां लिखा, इंटू ए का पावर में हाफ प्लस 2 बाय 3 माइनस 7 बाय 3 प्लस 5 बाय 3 माइनस 3 बाय 2, एम आई करेक्ट? अब एलसीएम लेके इसको सॉल्व करो, एलसीएम तो 6 आएगा, तो 3 प्लस 4 माइनस 14 प्लस 10 माइनस 9, फोर बाई थ्री ए टू द पावर माइनस वन, दैट इज फोर बाई थ्री इंटू वन बाई ए, दैट इज फोर बाई थ्री इंटू वन बाई फोर, वन बाई थ्री आंसर हो गया। डन। नेक्स्ट इज एग्जाम्पल 5। एक्स टू द पावर ए इंटू वाई टू द पावर माइनस बी होल 3 इंटू एक्स टू द 3 इंटू वाई टू द पावर 2 माइनस ए, तो क्या हो जाएगा, एक्स टू द 3 ए इंटू वाई टू द पावर माइनस 3 बी इंटू एक्स टू द पावर माइनस 3 ए इंटू वाई टू द पावर माइनस 2 ए। तो देखो जिसको जिसको हाईलाइट कर रहे हैं, जिसको जिसको हाईलाइट कर रहे हैं वो मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा अपने आप में, 1 क्या बच रहा है वाई के ऊपर में 2a प्लस 3b, ये मेरा आंसर हो गया। यू हैव टू बी क्विक, यू हैव टू बी फास्ट एंड यू हैव टू बी एक्यूरेट। नेक्स्ट इज एग्जाम्पल 6। सिक्स रूट ऑफ ए टू द पावर 4b इंटू एक्स टू द पावर 6 इंटू ए टू द पावर 2 बाई 3 इंटू एक्स टू द पावर माइनस 1 होल टू द पावर माइनस बी। सो बेसिकली इट इज बिकमिंग a to the power 4b by 6 a to the power 4b by 6 into x to the power 1 into a to the power माइनस 2b by 3 इंटू एक्स टू द पावर बी। नेक्स्ट स्टेप ए टू द पावर 2b by 3 इंटू ए टू द पावर माइनस 2b by 3 इंटू एक्स टू द पावर 1 प्लस बी। जिसको हम हाईलाइट करेंगे वो अपने आप में मल्टीप्लाई होकर क्या हो जाएगा, 1। तो फाइनल आंसर यही हो गया। एग्जाम्पल 7 इज वेरी इंपॉर्टेंट, आ भी चुका है एग्जाम में बहुत बार। फाइंड एक्स इफ एक्स रूट एक्स इक्वल्स टू एक्स रूट एक्स पावर में एक्स।
तो हम क्या करेंगे पता है, एक्स रूट एक्स होल टू द पावर वन इक्वल्स टू एक्स रूट एक्स पावर में एक्स, देयर फॉर एक्स इक्वल्स टू वन। नेक्स्ट इज एग्जाम्पल एट, रूट नाइन होल टू द पावर माइनस सेवन इंटू रूट थ्री होल टू द पावर माइनस फाइव इक्वल्स टू थ्री टू द पावर के, इक्वल्स टू थ्री टू द पावर के। तो हम क्या करेंगे पता है, इसको लिखेंगे पहले थ्री टू द पावर माइनस सेवन, क्योंकि रूट नाइन का मतलब क्या होता है, थ्री होता है, इंटू थ्री टू द पावर माइनस फाइव बाई टू लिख सकते हैं हम एब्सोल्यूटली, बिकॉज रूट थ्री का मतलब होता है पावर में हाफ, इक्वल्स टू थ्री टू द के। इसके नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, थ्री टू द माइनस सेवन माइनस फाइव बाई टू इक्वल्स टू थ्री टू द के, इंटू होने से प्लस हो जाता है। तो अब क्या होगा, माइनस फोर्टीन माइनस फाइव बाई टू इक्वल्स टू के, बेस सेम होने से पावर्स इक्वल, तो के का वैल्यू आ गया माइनस नाइनटीन बाई टू, के का वैल्यू आ गया माइनस नाइनटीन बाई टू, के का वैल्यू आ गया माइनस नाइनटीन बाई टू, के का वैल्यू आ गया माइनस नाइनटीन बाई टू, के का वैल्यू आ गया माइनस नाइनटीन बाई टू। चलो स्टार्ट करो एक्सरसाइज वन सी। लेट अस स्टार्ट विथ एक्सरसाइज वन सी आफ्टर कंप्लीटिंग द कॉन्सेप्ट्स एग्जांपल्स ट्रिक्स। आप सबको लग रहा होगा इतना पढ़ा दिए उसके बाद फिर से बोल रहे इतना और पढ़ाएंगे, लेकिन जब आप एक्सरसाइज वन सी सॉल्व करेंगे आपको आधा तो ऑलरेडी सॉल्व किया हुआ मिलेगा और आधा तो आपको ट्रिक आता है आप उसी से कर लेंगे, तो थोड़ा सा मेहनत ही करना है आपको। वार्म अप इतना अच्छा हुआ है हम लोग का कि बाकी में हम लोग को ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। पहला क्वेश्चन, फोर इंटू एक्स टू द पावर माइनस वन बाई फोर कैन बी एक्सप्रेस्ड एज 4 बाई एक्स टू द पावर 1 बाई फोर, दैट इज ऑप्शन सी। क्लियर है? नेक्स्ट, 8 का क्यूब रूट कैन बी रिटन एज 2, अगेन ऑप्शन सी। टू इंटू 32 टू द पावर 1 by 5, so 2 into 2 to the power 5 into 1 by 5, because 32 can be written as 2 to the power 5, so 2 into 2 kya aa raha hai 4, again option C. Next, 4 by 32 to the power 1 by 5, so 4 by 2 is equals to 2, ऑप्शन ए। फिफ्थ नंबर ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं कि 8 बाई 27 का क्यूब रूट क्या होगा, 2 बाई 3। टू इंटू 256 टू द पावर माइनस 1 बाई 8, इसका मतलब होता है 2 इंटू 2 टू द पावर 8 इंटू माइनस 1 बाई 8, तो 2 इंटू 2 टू द पावर माइनस 1, दैट इज 1। टू टू द पावर हाफ इंटू 4 टू द पावर 3 बाई 4, 2 to the power half into 2 to the power 3 by 2,
कैसे हुआ 3 बाई टू, क्योंकि 4 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 का स्क्वायर, तो 2 टू द पावर हाफ प्लस 3 बाई टू इक्वल्स टू 2 टू द पावर 4 बाई टू, 2 का स्क्वायर इज 4, अ पॉजिटिव इंटीजर, वेरी गुड, अ पॉजिटिव इंटीजर, अ पॉजिटिव इंटीजर, एट नाइन ऑलरेडी सॉल्व, 8, 9 के लिए रेफर एग्जाम्पल्स, 10 नंबर में क्या लिखना हम लोग को, एनीथिंग रेस टू द पावर 0 इज वॉट, एनीथिंग रेस टू पावर 0 इज 1, एनीथिंग रेस टू पावर 0 इज 1, एनीथिंग रेस टू पावर 0 इज 1, ठीक है। चलिए 11 नंबर में आइए, पहले क्वेश्चन हम लिख लेते हैं, 3 का क्यूब का स्क्वायर इंटू 4 का स्क्वायर का क्यूब इंटू 5 का क्यूब का स्क्वायर बाई 3 का स्क्वायर का क्यूब इंटू 4 का क्यूब का स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर का क्यूब, आप लोग देख रहे हैं सब सेम है। देखिए 3 इंटू 2 क्या होता है 6, 2 इंटू 3 क्या होता है 6, ऊपर नीचे कैंसिल होकर क्या हो जाएगा 1, सब कट जा रहा है, देखिए ऊपर नीचे सब कैंसिल हो जाएगा, सब कैंसिल हो जाएगा। विच वन इज ट्रू बोला है, ट्रू का मतलब क्या होता है, बोथ साइड्स ऑफ द इक्वेशन शुड मैच, तो पहला वाला इक्वेशन का क्या आ रहा है, 1 ग्रेटर देन 1 पॉसिबल नहीं है, दूसरा वाला में 1 लेस देन 1 पॉसिबल नहीं है, तीसरा वाला में क्या आ रहा है 1 इक्वल्स टू 1 पॉसिबल है, ठीक है ना। 30 नंबर देखिए, एक्स टू द पावर क्या दिया हुआ है, 1 बाई पी इक्वल्स टू वाई टू द पावर 1 बाई क्यू इक्वल्स टू जेड टू द पावर 1 बाई आर इक्वल्स टू के, ब्रैकेट में से तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, के टू द पावर पी, y का वैल्यू k टू द पावर q, और z का क्या आ गया, k टू द पावर r, और बोल रहा है x y z इज इक्वल टू 1, तो k टू द पावर p इंटू k टू द q इंटू k टू द पावर r इक्वल्स टू 1। अब हम लोग को पता क्या है कि एनीथिंग रेज टू द पावर 0 इज वॉट 1, एनीथिंग रेस्ट टू द 0 इज वॉट 1, सो के टू द पावर पी प्लस क्यू प्लस आर इक्वल्स टू के टू द 0, तो पी प्लस क्यू प्लस आर इज इक्वल्स टू 0, पी प्लस क्यू प्लस आर इज इक्वल्स टू 0, पी प्लस क्यू प्लस आर इज इक्वल्स टू 0, ठीक है ना। पावर शिफ्ट हो रहा है तो क्या, और रेसिप्रोकल हो रहा है ना, वो सेम चीज वाला चीज, ठीक है, ये साइक्लिकल नहीं था, वरना हम लोग प्रोडक्ट ऑफ पावर्स इक्वल्स टू 1 लिख देते। 14 नंबर में आ जाऊं, क्या बोल रहा है, y टू द पावर a माइनस बी, y टू द पावर b माइनस सी, फिर अचानक से y में माइनस है, माइनस b भी आ गया, तो ये वाला पार्ट कैसे,
हाईलाइट कर देना है अपने को। एक सेकंड होल्ड करो। ये वाला पार्ट को अपने हाईलाइट करके आंसर में वन लिख देंगे, क्या बचेगा? वाई टू द पावर माइनस कॉमन लेके ए प्लस बी इक्वल्स टू वन बाई वाई ए प्लस बी। डन विथ 14। 15 वाला बताओ क्या होगा? वेरी गुड, 15 का आंसर होगा ए। सर कैसे ए होगा? ए क्योंकि एक्स एक्स टू द पावर 2/3 कैन बी रिटन एज क्यूब रूट ऑफ एक्स स्क्वायर। नेक्स्ट अप इज 16 में 16 इंटू एक्स माइनस 3y² इंटू 8^-1 x 3y^-2। सो आई वुड लाइक टू एक से नोट करना। क्या था? 8^-1 x 3y^-2, राइट? सो आई'd लाइक टू हाईलाइट जो कट के वन होने वाला है क्योंकि दे जस्ट ऑपोजिट टू देयर साइन। तो क्या बचेगा? 16 इंटू 1/8 दैट इज 2, जो देख के बहुत बड़ा लगता है ना, एक्चुअली वो बहुत इजी होता है। तो क्वेश्चन को अच्छे से स्टडी करना है अपने को। सेवेंटीन नंबर, 8/27 (-1/3) इंटू 32/243 (-1/5). तो हम लोग लिख सकते हैं 27/8 का क्यूब रूट इंटू 243/32 का 1/5। क्या किए? बेस का रेसिप्रोकल करने से क्या होता है बताओ? तो पावर का साइन चेंज हो जाता है, तो ये हो जाएगा 3/2, ये भी हो जाएगा 3/2, 9/4। अब आने वाला 2-3 सम बहुत क्रिटिकल है और ये अलग है, इस टाइप का सम हमने अभी तक प्रैक्टिस नहीं किया है, उसके बाद बस फटाफट हो जाएगा। पूरा ध्यान से, x प्लस वाई होल टू द पावर 2/3 इंटू एक्स माइनस वाई होल टू द पावर 3/2 बाई रूट ओवर एक्स प्लस वाई इंटू रूट ओवर एक्स माइनस वाई का क्यूब, इस पूरा चीज का पावर में 6 है, राइट? हाँ या ना तो बोलो। ठीक है, तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम है, कैंसल हो जाएगा, तो बच क्या रहा है? एक्स प्लस वाई
2 by 3 minus half. X plus y 2 by 3 minus half, यही बच रहा है, जो नीचे हाफ है तो ऊपर जाएगा तो माइनस हाफ हो जाएगा. तो x प्लस वाई एलसीएम में 6 आ रहा है, 4 माइनस 3, तो x प्लस वाई 1 बाय 6 इंटू 6, मेरा आंसर आ गया x प्लस वाई. ठीक है ना. नाइनटीन 125 के पावर में दिया हुआ है, 2/3 इंटू रूट ओवर 25 इंटू क्यूब रूट ऑफ 5 क्यूब इंटू 5 टू द पावर हाफ. ठीक है, तो हम क्या करेंगे पता है, पहले इसको 5 का क्यूब इंटू 2/3 लिखेंगे, इंटू 5 इंटू 5 इंटू 5 टू द पावर हाफ, क्योंकि रूट 25 इज 5, रूट 25 इज 5 एंड क्यूब रूट ऑफ 5 क्यूब इज ऑल्सो 5, तो 5 टू द पावर स्क्वायर इंटू 5 का स्क्वायर इंटू 5 टू द पावर हाफ, एलसीएम लेंगे तुम्हारा आएगा 9/2. यही आंसर है, बुक में आंसर रॉन्ग है. एज पर द क्वेश्चन गिवेन दिस इज द राइट आंसर, 5 टू द पावर 9/2. ये लोग तक कहीं पर माइनस या प्लस ऐसा कुछ मेंशन करना भूल गया, इसीलिए अपना आंसर ऐसा आ रहा है, बट एज पर द क्वेश्चन गिवेन दिस इज द राइट आंसर, 5 टू द पावर 9/2. हाँ, नेक्स्ट इज नंबर 20. बोल रहा है 2 का पावर में हाफ इंटू 4 टू द पावर 3/4 इंटू 8 टू द पावर 5/6 इंटू 16 टू द पावर 7/8 इंटू 32 टू द पावर 9/10. पहले पावर में 4, फिर पूरा होल टू द पावर 3/25. इस टाइप के सम्स को करने के लिए ना आपको थोड़ा पेशेंस चाहिए. ठीक है, आई नो यू हैव अ लॉट ऑफ पेशेंस एंड आफ्टर स्टडिंग फॉर दिस मच ऑफ आवर्स पेशेंस इज ऑटोमेटिकली डेवलप्ड. पेशेंस इज ऑटोमेटिकली डेवलप्ड.
Okay. Sorry for the inconvenience. कौन सा नंबर क्वेश्चन में था? 20 नंबर में. तो पहले हम लोग जितना भी जब है इसको 2 टू द पावर हाफ इंटू 2 टू द पावर 3 बाई 2 इंटू 2 टू द पावर 5 बाई 2 इंटू 2 टू द पावर 7 बाई 2 इंटू 2 टू द पावर 9 बाई 2. समझे क्या हुआ? 4 को 2 का स्क्वायर लिखे तो 2 बाई 4 क्या होता है? हाफ. फिर 2 बाई 6 क्या होता है? 8 को 2 का क्यूब लिखे. 16 को 2 टू द पावर 4 लिखे. 32 को 2 टू द पावर 5 लिखे तो कैंसिल होके ये बच रहा है. अब हमको क्या करना है? सबको ऐड करना है. हाफ प्लस 3 बाई 2 प्लस 5 बाई 2 प्लस 7 बाई 2 प्लस 9 बाई 2 इंटू 12 बाई 25 कितना आ रहा है? ऐड करके कितना आ रहा है? 25 बाई 2 इंटू 12 बाई 25 तो 2 टू द पावर 6 दैट इज 64 एन इंटीजर. देख लीजिए आप अच्छा से. हो गया ये. अब 21 1 माइनस एक्स स्क्वायर पावर में माइनस 1 फिर माइनस 1 फिर माइनस हाफ. वन माइनस एक्स स्क्वायर. सही लिखा हम? माइनस वन का मतलब क्या होता है? रेसिप्रोकल. अब एलसीएम लेंगे. एलसीएम ले रहे हैं ये कैंसल हो गया. नेक्स्ट स्टेप इज वेरी इंपॉर्टेंट. कैन आई डू दिस? फिर से माइनस वन था तो रेसिप्रोकल कर दिए. तो 1 प्लस 1 माइनस एक्स स्क्वायर बाई एक्स स्क्वायर होल टू द पावर माइनस हाफ. सो इट इज बिकमिंग एक्स स्क्वायर प्लस 1 माइनस एक्स स्क्वायर बाई एक्स स्क्वायर दैट इज माइनस हाफ. सो 1 बाई एक्स स्क्वायर क्योंकि ये और ये कैंसिल हो गया माइनस हाफ एक्स स्क्वायर हाफ. सब प्रॉपर्टी अप्लाई करें. रेसिप्रोकल हो गया, बेस हो, पावर का साइन चेंज हो गया. अब फाइनल आंसर क्या आएगा? एक्स. फाइनल आंसर क्या आएगा? एक्स. फाइनल आंसर क्या आएगा? एक्स. ठीक है ना? नेक्स्ट अप इज 22. एक्स टू द पावर एन होल टू द पावर एन इन टू एन एन माइनस वन बाई एन होल टू द पावर वन बाई एन प्लस वन. तो एक्स टू द पावर एन एन स्क्वायर माइनस वन बाई एन वन बाई एन प्लस वन. आबार एक्स टू द पावर एन इन टू एन माइनस वन इंटू एन प्लस वन बाई एन इंटू वन बाई एन प्लस वन. क्या क्या कट गया? एन एन कट गया, ये कट गया. क्या बचा अल्टीमेटली? एक्स टू द पावर एन माइनस वन.
23 cyclic, 26 cyclic, 29 cyclic, 23 26 29, चेक कर लो एक बार, साइक्लिक है, 23 26 29 साइक्लिक है कि नहीं है? ठीक है, 23 और 29 तो सिमिलर है, बस खाली वैल्यूज का चेंज है उसमें, ठीक है। 25 ऑलरेडी डन, जेड टू द पावर माइनस ए, जेड टू द पावर माइनस बी, जेड टू द माइनस सी वाला सम ऑलरेडी डन। 25 यहां पर किससे मल्टीप्लाई होगा, ए टू द पावर माइनस एम, ए टू द माइनस एन, ए टू द पावर माइनस पी, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो कट पीट के आंसर क्या आएगा, 1 आएगा। ट्वेंटी सेवन कर लिए क्या? देखो तो एग्जाम्पल में सेम क्वेश्चन किए थे, एग्जाम्पल में इंडिसेस का एक्सरसाइज स्टार्ट करने से पहले है ना, तो वहां लिख दो क्वेश्चन नंबर 27। ट्वेंटी एट में क्या लिखेगा वहां पर, साइक्लिक ऑर्डर प्रोडक्ट ऑफ पावर इज इक्वल्स टू 1, साइक्लिक ऑर्डर प्रोडक्ट ऑफ पावर इज इक्वल्स टू 1। 30 नंबर हम लोग कर लिया, देखो तो सेम सम्स किया एबीसी लेकर के, वहां जाकर लिख दो क्वेश्चन नंबर 30, मेरे पास भी किया हुआ होगा यहां पर एग्जाम्पल में किए हैं। ये रहा, लिख दो क्वेश्चन नंबर 30, तो 28 हो गया, 29 हो गया, 30 हो गया, 27 हो गया, सी बचा 24, 24 भी हम ऑलरेडी कर चुके हैं। लिखो वहां पे, लिखो कॉन्सेप्ट, शॉर्टकट कॉन्सेप्ट समझा दे रहे अभी हम, शॉर्टकट कॉन्सेप्ट क्या बोला देखो 24 में, x इक्वल्स टू पी 1/3 माइनस पी माइनस 1/3, तो एक्स क्यूब प्लस 3x का क्या हो जाएगा, p माइनस 1/p, माइनस दिया रहेगा तो प्लस पूछेगा, आंसर होगा स्क्वायर माइनस 1। साथ में ये वाला भी लिख लेना भाई, इजी रहेगा तुम लोग को समझने में। ठीक है ना, देख लो सारा सम्स हो गया है, कुछ छूटा है तो बताओ भाई, हमको तो नहीं लग रहा कुछ छूटा है।